दोस्तों, देखो आज के वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इसमें हम एक नई एफजेड में क्लच प्लेट की फ़िटिंग करने वाले हैं, क्योंकि ये गाड़ी में आपको भी दिखा देता हूँ। पिकअप बहुत ज़्यादा कम बना रही है ये, और इस कितने हज़ार किलोमीटर चल रही है मैं आपको दिखाता हूँ। ये FI मॉडल है, ये EFI वाला, और ये अभी इस समय 25,500 किलोमीटर चल गई है। और इसकी क्लच प्लेट चेंज होने का टाइम मतलब आ गया है, और काफ़ी कम पिकअप बना रही है, फिर भी ज़्यादा चला दी।